अच्छा गाइस, अब हम आ चुके हैं डी कैटल फार्म पे और मैं ये कहूँगा डी कैटल एक अरसे तक जो है सिर्फ अपने लिए बछड़े पालता था और अब जाके जो है ये कमर्शियल हो गया। और डी कैटल के बछड़े मेरे हिसाब से आप लोग जानते ही होंगे, ठाकुर रेनबो सारे डी कैटल के बछड़े थे। और माशाल्लाह इस साल भी डी कैटल बहुत ज़बरदस्त किस्म के बड़े बड़े बच्चे जो है वो लेकर आया हुआ है। बछड़े सारे ओके की रिपोर्ट के बहुत जालिम किस्म के बछड़े हैं। अच्छा, पिछले साल डल्फा में डी कैटल जो भी जानवर लाया था सारे ही तकरीबन सोल्ड आउट हुए थे, लेकिन इस बार किसी पे भी इन लोगों ने जो है सोल्ड आउट का टैग जो है वो नहीं लगाया हुआ। माशाल्लाह बच्चे बहुत ऊपर के और बहुत नेक्स्ट लेवल है माशाल्लाह।